समझाओ, क्या कह रहे हो दिव्य, तब बताओ। मैं छोटा हूँ ना, इसलिए मेरी सीलिंग टेढ़ी जा रही है। इसलिए ना मैं ना जब मैं ये चीनी ना पानी में खाऊंगा। अब आप दवाई पीने जा रहे हो? हाँ गाइस, और उसके बाद मैं पीऊंगी। आप अपने बताओ, व्यूअर्स को बताओ कि आप कितने स्ट्रॉन्ग हो और दवाई क्यों पी जाती है। दवाई ठीक होने के लिए, ठीक होने के लिए। अच्छा, पी के दिखाओ, आप पी जाते हो? देखते हैं कौन सबसे अच्छे तरीके से दवाई पीता है। जाओ। हाँ, ठीक होने के लिए। दिव्य, तो आप दवाई पी रहे हो, आप दवाई क्यों पी रहे हो, आपको क्या हुआ है? मैं अभी सर दर्द है मुझे, इसलिए मैं इसको हिला के पीऊंगा। तो आप सब बच्चों को क्या कहोगे, जब मम्मी पापा दवाई पिलाए हैं तो दवाई पी लेनी चाहिए, ठीक है? पी लेनी चाहिए। जब आप बीमार हो तो आपको दवाई पीनी चाहिए, वो भी कड़वी। अब किसकी बारी है? का मतलब है मेरी बारी है। अभी इसकी बारी चल रही है, इसको भी गोल पिलाएंगे। मैं पानी डालूंगा, मैं पानी डालूंगा। इसका मतलब है, वीडियो बोला, इसका मतलब है कि अगर आपको कुछ भी हो, खांसी जुकाम कुछ भी हो, तो अगर आपकी मम्मी पापा दवाई पिलाए, कड़वी हो चाहे मीठी, आपको पी लेनी। और हम लोग बीमार क्यों होते हैं? हम लोग बीमार होते जैसे कि कुछ भी ठंडा चीजें, जैसे चटपटा सा ज्यादा खा ले, और ऐसे बर्गर जंक फूड ज्यादा खा ले पी ले, तो इसलिए हम बीमार। और अब देखो सर्दियां जा रही हैं, तो आप लोग क्या करते हो, अपने कपड़े रिमूव्स करना स्टार्ट कर दिए ना आपने? आती और जाती सर्दियां बीमार कर देती है, यही कहती है ना दादी? तो अभी क्या है, इन दोनों को खांसी जुकाम। ये देखो बच्चों, दिवित कभी स्ट्रॉन्ग, दिवित प्रो है या नूब है? अभी देखते हैं कौन सबसे अच्छी दवाई पीता है। नहीं गाइस बताएंगे कौन सबसे अच्छी दवाई पी है, किसने सबसे अच्छी दवाई पी है। दीव का बारी हो गया, अभी मेरी बारी। तो फ्रेंड्स कमेंट्स में बताना आपको कौन बेबी स्ट्रॉन्ग लगा, किसने बढ़िया तरीके से दवाई पी और किसकी बातें आपको अच्छी लगी। तो अब बारी है कृति शर्मा की। मैं भी बोलूंगा। ये ज्यादा कड़वी होती है कि अब देखो मिठी ने दवाई पी ली है, एक ही बारी में पूरा स्पून की दवाई अंदर, और सुबह तक हो जाएगी ये ठीक। तो मैं हो जाऊंगा ठीक। कितने उस्ताद हैं ये कड़वी दवाई पीने के लिए। पहले प्लेट में चीनी रखवाते हैं, चीनी। मैंने नहीं रखवाई है, ये पहले से ही रखे हुए थे, मैं खिला दी। और मिट्टी तो स्ट्रॉन्ग है। जब मैं स्टार्ट करता हूँ वो मैं भूल गया हूँ, ऐसे करता था। और मुझे गाइस बहुत अच्छा लग रहा है। नहीं अच्छा भी नहीं लग रहा। तो मिठू, आप क्या मैसेज देना चाहते हो बच्चों को? अगर आपको कुछ भी हुआ, खांसी जुकाम कुछ भी हुआ, तो आप दवाई पी लें। और हाँ गाइस, खांसी जुकाम इन बीमारियों से बचने के लिए क्या प्रिकॉशंस होती हैं? जैसे कि आप कुछ कोई जंक फूड नहीं खाएं, और जैसे अगर आप सर्दियाँ जा रही है तो आप बार-बार अपने कपड़े रिमूव कर रहे हैं, तो इससे मतलब लेयर्स जो है ना कपड़ों की, वो बनी रहनी चाहिए जब तक कि सर्दियाँ प्रॉपर जाती नहीं है, नहीं तो सर्दियाँ क्या करती हैं, बच्चों को पकड़ लेती हैं। तो जैसे कृति 2 दिन पहले खांसी कर रही थी, रनिंग नोज थी, फिर इसने कल से दवाई पीनी स्टार्ट की और ये ठीक हो गई है अब। तो फ्रेंड्स अब इस ब्लॉग को एंड करते हैं। एंड करते वक्त क्या कहते हैं? बाय बाय। थैंक यू फॉर वाचिंग। प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल, लाइक आवर वीडियो एंड बाय बाय। लाइक करना,
शेयर करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट भी करना। इधर आओ, आपने हमने वो वीडियोस देखी थी मैंने जो बनाई? लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और करना